हाय दोस्तों, ये हो गया बजाज पल्सर BS6, ठीक है ना। तो हम लोग टाइमिंग चेंज करेंगे, नया वाला टाइमिंग चेन लगाएंगे। ये टाइमिंग चेन मतलब ख़राब तो हुआ मतलब इससे ऊपर ख़राब नहीं हो सकता है। टेंशनर में ऑयलिंग भी कर देते फिर भी फेल, ठीक है ना। ये देखो फिर भी फेल हो गया, टेंशनर में ऑयलिंग भी कर देते फिर भी फेल। तो अभी हम लोग को टाइमिंग चेन लगाना पड़ेगा BS6 से। ये इंजन डाउन करना पड़ता है करीब 1 इंच, ठीक है ना। सारा ये बोल सब खुल दे, नाट बोल, ठीक है ना। डाउन कर दे तब खुला, नहीं तो ये फ्रेम काटना पड़ेगा। ये काटना सही नहीं है तो डाउन करना पड़ा। 3 बोल्ट खुलना पड़ा, फिर छोटा छोटा बोल्ट वो भी लूज करना पड़ा हम लोग को। तो दोस्तों पहले जैसा पल्सर नहीं, इसमें टाइम बहुत लगता है। बड़ा वाला लगाओ ना, बाहर में काम चल रहा है हम लोग का इधर। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। तो हम लोग फटाफट से खोल लेते हैं सब। तो दोस्तों हम लोग नया टाइमिंग चेन लाए। ये देखो इसका कीमत कितना है, वो उल्टा हो गया क्या, देखो 251 रुपया। यहाँ पे देखो 251 रुपया। हाँ 251 रुपया टाइमिंग चेन। नया वाला कौन, ये नया, ये बोला हो गया नया। और पुराना वाला देखो, ये देखो ये मॉडल थोड़ा दूसरा है, सेम है। चलो पुराना वाला पकड़ो, ये पुराना। यहाँ हाथ किन दो चल बार पे दो जा। ये हो गया पुराना वाला, यहाँ पे रख देते हैं। ये हो गया नया, ठीक है ना। इसका मॉडल देखो। तो हम लोग फटाफट से फंसाते। ये BS6 मॉडल है। और दोस्तों ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्या है, हम लोग का इंजन का बोल डाउन कर मतलब पूरा खुलना पड़ा और इंजन डाउन करना पड़ा, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग इसको फिट करते। इसका टाइमिंग मिलाना भी आज दिखाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारा वीडियो हो रहा है मगर इसका वीडियो आज तक नहीं बनाए। गाड़ी का इंजन का फुल इंजन का काम हुआ, हाफ इंजन का काम, क्लच सेट का काम, ये वीडियो हम अलग से नहीं बनाए। तो आज इसका वीडियो बना देंगे हम। चलो पहले हम लोग टाइमिंग चेन फंसा लेते, ठीक है ना, फिर दिखाते। चलो पकड़ो टाइमिंग चेन, ऐसा दोनों 2 हाथ से पकड़ो, थंबनेल दे देंगे। हाँ थोड़ा नीचे करो, हाँ ऐसा ही। तो दोस्तों ये टाइमिंग चेन, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे थंबनेल दे देंगे BS6 पल्सर। वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, हम काइन मास्टर का मदद लेंगे, ठीक है ना। फंसाओ, धीरे धीरे फंसा, कोशिश करो हो जाएगा, कोशिश करो हो जाएगा। ये हम लोग खुले नहीं ना, थोड़ा दिक्कत होगा मगर हो जाएगा। हाँ देख चेष्टा करो। तो मेरा आदमी को दिया फंसाने, नहीं अगर नहीं होगा तो हम हाथ लगाएंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर पहले से किया हुआ है तो दिल से थैंक्स। थोड़ा टाइमिंग दिखाओ, T आएगा सीधा, T सीधा आएगा। तो दोस्तों हम लोग का टाइमिंग सही है। देखो यहाँ पे एक पिन का सिस्टम है, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पॉइंट है, ठीक है ना। ई पॉइंट मिल गया, इधर T आगे आ गया, ई पॉइंट बराबर, मतलब टाइमिंग हम लोग का सक्सेस। तो अभी हम लोग फटाफट से इसको फिट कर लेते, क्लास फिट कर लेते। तो चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इधर हम लोग को देखिए टाइमिंग, इधर हाँ, इधर हो गया कंप्लीट। तो टाइमिंग चेन खराब होने का कारण देखो, इस सॉकेट को घिस दिया, मतलब बहुत सारा काट दिया इस सॉकेट को। टेंशनर में 13 नंबर नाट भी ऑयलिंग किया, ठीक है ना। इधर सक्सेस मान चलो, उसका बाद भी खराब हो चुका है, मतलब जल्दी खराब हो गया। ये टाइमिंग चेन हो जाता है दोस्त, देखो घिस दिया टाइमिंग चेन को। अब इसका साउंड होगा, सू करेगा। ये टाइमिंग चेन का प्रॉब्लम था, हम लोग टाइमिंग चेन लगा दिया। ये जो घिसने का प्रॉब्लम, घस आवाज़ था, एक साउंड था सनसना, वो बंद हो जाएगा। तो थोड़ा सा फाइल मारते हैं, रेसिवन थोड़ा सा देते हैं यहाँ पे और ठूक देते हैं। फिर एक एलिंग की बोल फंसाते हैं, ठीक है ना। फिर टेंशन लगाते हैं, इधर का काम कर लेते हैं। ये देखो नया वाला टाइमिंग चेन फंस चुका है। तो हम लोग स्ट्रेट फंसा दे, फटाफट से हम लोग टाइट कर लेते हैं अभी, ठीक है ना। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फिर भी 40 मिनट लग जाएगा, कम से कम 40 मिनट। चलो टाइट करो। यहाँ पे हम लोग रेसिवन डाल दें। अभी तक सॉकेट नहीं फंसा, सॉकेट थोड़ा सा घासेंगे इसको, फाइल मारने का बाद हम लोग फंसाएंगे। यहाँ पे फाइल मारेंगे। टाइमिंग चेन खराब होने का कारण ऐसा हो गया, फुल लूज हो गया था।
ये मॉडल जल्दी ख़राब नहीं होता, मगर टेक्निकल काम है, कहीं से भी प्रॉब्लम हो सकता है दोस्त। ख़राब हो गया तब क्या करेंगे, हो गया 17,000 में। देखो ये सॉकेट खा गया। बहुत आदमी बोले ऐसा थोड़े ना जल्दी ख़राब होगा, भाई हो गया तो क्या करोगे, हो गया, ये देखो बर्बाद कर दिया। तो दोस्तों आज हम लोग पल्सर का ये बैलेंसर कैसे मिला ये दिखाएंगे, ठीक है ना। बहुत सारा वीडियो ना ये आज तक नहीं बनाए हम, कितना इंजन का काम किया कितना, इसका वीडियो मेरा चैनल में आइए नहीं, हम बहुत देखे आइए नहीं। तो फटाफट से हम इसका टाइमिंग कैसे मिला है हम दिखाते। देखो ये देखो इधर नहीं आता है ना, ये जाएगा कम से कम 2 घाट देना होगा, ठीक है ना। इधर जाएगा और ये इधर नहीं जाएगा, एक जगह इधर एक जगह इधर। हाँ मतलब ये अगर दो घाट मिलाना है, ये भी 2 घाट मिलाना है, तो क्या होगा टाइमिंग सही मिलेगा। अगर ये देंगे 2 घाट, ये देंगे 3 घाट, सही नहीं है। तो आप एक काम कर सकते हैं, अगर ज़्यादा पुराना हो गया गाड़ी तो 3 चुड़िया मिला दीजिए। देखिए यहाँ से 1 2 हो गया, 3 टोटल 4 चुड़िया होता है, ठीक है ना। 3 मिला दीजिए। देखिए यहाँ से 1 2 में सही रहेगा शायद, ठीक है ना। तो हम 2 ही मार देते, गाड़ी नया है 2 मारा देंगे। हाँ चलो 2 2 2 2 2 2। ओ भाई फंस जा, कोई बात नहीं फंस जाएगा यहाँ पे। ये देखो 2 चुड़िया फंस गया। अभी ये उधर गया 2 चुड़िया, अभी इधर ये आएगा 2 चुड़िया। हाँ यहाँ पे 1 2 हाँ आ गया, ये हो गया, मिल गया। तो अभी अगर गाड़ी आपका ज़्यादा, इधर दिखाओ कंप्लीट, अगर ज़्यादा पुराना हो गया आपका गाड़ी, ज़्यादा पुराना होने का कारण क्या होगा, हर चीज़ कमज़ोर हो जाएगा। तो आप 3 घाट मिला दीजिए, 3 इधर मरिए 3 इधर मरिए, ठीक है ना। अरे पुलार का मदद चाहिए, सबसे अच्छा रहेगा। आप एक वाशर अंदर दे दीजिए, एक बाहर, ठीक है ना। आप बहुत आदमी बोल सकते हैं मिथुन भाई इसका क्या उल्टा सीधा होता है। नहीं दोस्त, कोई उल्टा सीधा नहीं होता इधर, ठीक है ना। जैसा मर्जी लगा दो, इधर भी लगा सकते हैं इधर भी लगा सकते, कोई नहीं। और एक टाइमिंग है इधर, ठीक है ना। इधर देखो नजदीक लाओ, ये टाइमिंग 1 मिनट, यहाँ पे लाइट आएगा। हाँ देखो यहाँ पे निशान दिखाई दे ना पीला कलर। दोस्तों ये हम क्या करेंगे, यहाँ बीच में लाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पे बीच, ये ऊपर उठ गया, ऊपर नहीं आएगा, ऐसे आएगा ऐसे। हाँ यहाँ पे रहेगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे एक निशान है, ये निशान यहाँ पे घाट में, हाँ ऐसा रहेगा। तब जाके आपका गाड़ी साउंड एकदम जैसा होना चाहिए, कंपनी का प्रॉपर साउंड है क्या, मतलब सू नहीं तो क्या होगा, गाड़ी थोड़ा सा ट्रैफिक जैसा आवाज आएगा और गाड़ी क्या होगा ऐसा हिलने लगेगा, लगता है जो आधा क्लास में हो गया गाड़ी, ठीक है ना। गाड़ी जैसा पिकअप जरेगा, वाइब्रेशन करेगा गाड़ी, वाइब्रेशन हो जाएगा। तो यार एकदम प्रॉपर मिलना चाहिए। 2 चुड़िया इधर 2 चुड़िया इधर, ये तो नहीं तो 3 चुड़िया मारो 3 चुड़िया इधर, मतलब 3 इधर मारो 3 इधर मारो, ठीक है ना। उल्टा सीधा होगा, एक उधर जाएगा एक इधर आएगा। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, वाशर डालते हैं, पतला सा वाशर। तो आप हम क्या करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। देखो यहाँ से मिलेगा, हाँ दोस्तों यहाँ पे मिलेगा। हाँ और फिर ये जो है ये भी थोड़ा घाट मिला के फंसा देना है। अगर ये नहीं फंसेगा तो आपको उंगली से ये घुसाना होगा। देखे ये दिखाई देता ना घूमता है, देखो ये थोड़ा घुमा के मारना है, इधर भी देखना है, ठीक है ना। आराम से फंस जाएगा। इसको फंसाते चलो, यहाँ पे मार दिया। अब इसको यहाँ पे थोड़ा सा घूम सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मगर फंसेगा वही घाट में लास्ट में। देखिए फंस चुका है यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। ओ भाई यहाँ पे यहाँ एक भी अल्टर हो गया, चलो यहाँ पे देखो फंस चुका है, इधर फंस चुका है। अभी ये देखो ये टाइमिंग, यहाँ पे एक निशान, मतलब अभी क्या रंग टी पे है, इधर टाइमिंग सही है हम लोग का, इधर मिल गया इधर मिल गया, इधर सही है। अभी हमको क्या करना है, इसको फंसाना होगा, ठीक है ना दोस्तों। आराम से हम फंसा देंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है। ये वीडियो मेरा चैनल पे था ही नहीं, इसलिए हम बनाए दोस्त। देखो भाई फंस जा। देखो इसको थोड़ा सा घुमाएंगे ऐसा, नहीं होगा तो इसको घुमाएंगे। हाँ और यहाँ पे ऑयल पंप का पिनिया मिलेगा एक तो दोस्तों, इसको भी टाइमिंग मिलाना है, आराम से फंस जाएगा। देखो फंस गया ना, और थोड़ा जाएगा, इसे नहीं हुआ दोस्त, और जाएगा। ए देखो घिस गया अंदर, चलो अंदर घुस गया, ये मतलब सेटिंग हो गया। अभी इधर से हर चीज देखा देगा, नजदीक आओ, मेरा हाथ में दो थोड़ा कैमरा, छोड़ो छोड़ो। ये देखो दोस्तों यहाँ पे आ गया ना, ये निशान आ गया इधर, ठीक है दोस्तों, इधर आ गया यहाँ पे घाट में, ये टाइमिंग आ गया। अभी इधर देखो ये भी टाइमिंग में है, ये जो लॉक है ये लॉक इधर मिल चुका है, इधर भी मिल चुका है। हम 2 घाट मारे,
2 घाट इधर 2 घाट उधर, ठीक है ना, 3 घाट नहीं मेरा गाड़ी नहीं है BS6 से। तो अभी हम क्या करेंगे, एक वॉशर रहेगा दोस्तों, ये वॉशर हम फंसा दें, फिर हम लोग क्लास प्लेट हर चीज़ फिटिंग करते, ठीक है ना। यही होगा बैलेंसर का टाइमिंग। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से हम लोग चेम्बर को फिट कर लेते हैं। इधर कंप्लीट हो गया दोस्तों, इधर लगभग हुआ, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और जल्दी हो जाएगा। चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो कंप्लीट टोटल कितना इसका बिल होगा ये गाड़ी का टोटल हम बता देंगे, ठीक है ना। वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्त, जैसे टाइम मिलते है ऐसे हम लोग वीडियो बना के यूट्यूब में अपलोड करते हैं। प्यार से फंसाओ, हड़बड़ी नहीं, प्यार से आराम से हिला हिला के फंसाओ, हिला हिला के फंसाओ। बैठो, फंस गया ना, नट लगा, फंसा फटाफट। दोस्तों कंप्लीट हो गया। अभी करेंगे पल्सर को हम लोग स्टार्ट और इसका साउंड सुनाएंगे। सू सू साउंड आ जाएगा, जो खटमट जाता बंद, तो चाबी काट दी वन, देखिए साउंड सुनिए, सू सू कर रहा है, सू सू साउंड, बिल्कुल सक्सेस है दोस्तों। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, हम लास्ट में बता देंगे, गाड़ी वॉश करेंगे फिर बताएंगे कितना टोटल खर्चा हुआ। नंबर प्लेट को पकड़ा है तो नंबर प्लेट को तो दोस्तों गाड़ी हो गया बिल्कुल कंप्लीट, हम लोग वॉश भी कर दे। अब बहुत आदमी बोलेगा मिथुन भाई खर्चा कितना हुआ। इसमें लगे कैस्ट्रॉल पावर 1 मोबाइल, एक चैंपियन का प्लग, 2 पैकिंग लग गया, ठीक है ना, और भी काम हुआ। टोटल बिल हो गया 1700 रुपया, 600 रुपया हम लोग का चार्ज हुआ।